नमस्कार। आज हम बात करेंगे छोटे बच्चों को यदि सर्दी खांसी जुकाम हो जाता है और बच्चे बहुत परेशान होते हैं और जल्दी सर्दी खांसी ठीक ही नहीं हो रही है, उस स्थिति में आप यह छोटा सा घरेलू उपाय कर लीजिए। आप देखेंगे 2 से 3 दिनों में ऐसे सर्दी खांसी ठीक हो जाएगी। आपको ऐसा लगेगा उपाय कितना आसान है और रिजल्ट तो बहुत ही सुंदर है। और इसके लिए आपको जो सामग्री लगेगी ईजीली अवेलेबल हो जाएगी। मैं कल्पना राठौड़, एक्यूप्रेशर एक्यूपंक्चर थेरेपिस्ट, डिप्लोमा इन अल्टरनेटिव मेडिसिन। मैं छोटे बच्चे यानी कि जो 2-3 महीने से 1 साल तक के बच्चे होते हैं, जब उन्हें सर्दी खांसी होती है, बहुत ही वह अंदर ही अंदर चिड़चिड़ करते हैं, नाक बहती है, रोते रहते हैं, दूध नहीं पीते, उन बच्चों के लिए यह उपाय बहुत ही सटीक और बहुत ही सुंदर रिजल्ट देने वाला है। क्योंकि यह उपाय मैं अभी 2 दिन से मेरी पोती को कर रही हूँ, जो छोटी वाली पोती है, और इसीलिए मैंने सोचा क्यों न शेयर कर दूं। तो इसलिए मैं आपसे यह छोटा सा उपाय आपसे शेयर कर रही हूं। तो इसके लिए सबसे पहले आपको एक पान ले लेना है। यह बंगला पान है, किसी भी पान वाले की दुकान में इजीली मिल जाता है। अब मुझे तो अमेरिका में भी मिल गया। तो यह आप एक बंगला पान लेकर आ जाइए और बच्चे के छाती पर सबसे पहले अच्छी तरह से सरसों तेल की मसाज कर दीजिए। और साथ ही साथ आपके बच्चों के दोनों पैरों में रहते हैं, आपको अच्छी तरह पैरों के तलुओं पर मसाज कर देना है और पीछे पीठ पर भी अच्छी तरह से सरसों के तेल की मसाज कर दीजिए। उसके बाद इस पान को ले लीजिए। यह बंगले पान पर अच्छी तरह से सरसों का तेल पहले लगा लीजिए और बच्चों की छाती पर उसे आपको लगा के रख देना है। एटलीस्ट 4 से 6 घंटा तो कम से कम इसे लगा कर रखिए। यदि रात में लगा देते हैं तो सारी रात इसे बांध कर रख दीजिए। हल्का एक कॉटन का जो या टाइट अंदर बनियान जैसे ऊपर से पहना दीजिए, तो यह पत्ता वहीं के वहीं छाती पर बच्चे के चिपका रहता है और एक पान तो पूरे चेस्ट को कवर कर लेता है। आप देखेंगे नेक्स्ट डे मेरी बेटी को तो दूसरे ही दिन बहुत ही सुंदर रिजल्ट मिले। जो वो रो रो कर रही थी, दूध नहीं पी रही थी, सारी समस्या दूर हो गई आज। इसीलिए मैं आपसे यह रेमेडी शेयर कर रही हूँ। इसे आप जरूर करके देखिए। 1 साल तक के बच्चे जो कि 2-3 महीने, 4 महीने, 5 महीने के हैं, उनके लिए बहुत ही सुंदर रिजल्ट देने वाली यह रेमेडी है। स्वस्थ रहें, मस्त रहें, खुश रहें। यह रेमेडी कैसी लगी ज़रूर कमेंट्स कर मुझे बताइए। फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। नमस्कार।